हमारी सारी ज़िंदगी गुजर गई, लेकिन हम क्रैकर्स को कितने गलत तरीके से बनाकर डीप फ्राई करके खाते रहे, जो कि अनहेल्दी वे था। अब मैं आपको आसानी से बनाकर इसको दिखाती हूँ। आपने क्या करना है, माइक्रोवेव करना है इसको 1 मिनट एंड 40 सेकंड्स के लिए। और ट्रस्ट मी, ये इतने मज़े के बनते हैं। मैंने यूट्यूब पे या रील पे कहीं देखा था, तो मैंने ट्राई किया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने सोचा मुझे नहीं पता था तो आपके साथ भी शेयर करूं, और आपको नहीं पता किसी और को भी आप ये शेयर करें, ये रील फॉरवर्ड करें। और ये देखें कितने मज़े के बने हैं, हेल्दी वे है, बच्चों को भी बनाकर आप दे सकते हैं। नमक या चाट मसाला स्प्रिंकल करें और ये आवाज़ सुनिए कितने मज़े के बने हैं। तो मेरी तरफ से बिग येस है, ट्राई करें।